हेलो दोस्तों, आज हम कोई खाने की रेसिपी नहीं बनाने जा रहे हैं। आजकल बदलते मौसम में सबको गले में खराश, जुकाम, खांसी, इन्फेक्शन सब हो रहे हैं। तो आइए हम एक ऐसी रेमेडी बनाएं जिससे सबको आराम मिले और खांसी से हमें छुटकारा मिले। इन्फेक्शन हो जाता है, हमें एलर्जी हो जाती है। तो ये हमने 5-6 तेज़पत्ता ले लिया है। तेज़पत्ता, इसमें विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये हमारे सारे जो गले के तकलीफ़ होते हैं इससे बहुत जल्दी आराम हो जाता है। और 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 4-5 नहीं 4 लौंग। आइए बनाना शुरू करते हैं। तेज़पत्ते को ये देखिए 6 पीस हमारा तेज़पत्ता है और इसको हम अच्छे तरीके से पहले धो लेंगे, जैसे इसमें कोई डस्ट ना हो, क्योंकि हमें खांसी जुकाम इन्फेक्शन से होता है। जैसे धूल मिट्टी कोई भी कण अंदर जाता है तो इससे हमें एलर्जी होती है। तो इसको अच्छे से हम धो लेंगे और ये बहुत ही रामबाण नुस्खा है, आप ज़रूर अपनाएं। यहाँ हमने धो लिया है। अभी हम ले लेंगे 500 ml पानी। आप किसी भी गिलास से मेजरमेंट करके डाल दीजिए। ये 250 ml का है, तो हम इसको 2 बार इस तरीके से ले लेंगे तो हमारा 500 ml पानी हो जाएगा। आइए गैस पे यहाँ हमने गैस पे पानी चढ़ा दिया है पैन में। अब ये जब हमारा पानी उबलने लगेगा, इसके बाद ही हम इसमें तेज़पत्ता को डालेंगे। उबलते हुए पानी में डालने से सारे इंग्रेडिएंट्स तुरंत मिक्स हो जाते हैं, इसलिए हम पानी को पहले उबलने देंगे। ये देखिए पानी बॉयल होने लगा है। अब इसमें हम तेज़पत्ते को तोड़ के डाल देंगे। इससे क्या होगा, इसमें सारा जो न्यूट्रिएंट्स है पानी में आ जाएगा। ये बहुत ही गुणकारी काढ़ा है, आप ज़रूर एक बार ट्राई करिए। और इस तरीके से इसको डाल के हम इसको एक बार बॉयल होने देंगे। और ये देखिए अदरक को हमने कट कर लिया है। 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और ये 4 लौंग को भी डाल देंगे और ये अदरक को भी। अब इसको हम अच्छे से ढक के उबाल लेंगे, जिससे इसका सारा पोषक तत्व पानी में आ जाए। हम इसको ढक देंगे और ऐसे ही 5-7 मिनट पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। अब देखते हैं ये पक रहा है। देखिए अभी ये पक रहा है और इसमें डाल देंगे 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा। ये भी बहुत ही अच्छा वर्क करता है। ये हमारे गले को बहुत ही आराम देता है और इससे सारे इन्फेक्शन दूर होते हैं। लौंग और ये दालचीनी सारे प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। तो आप चारों चीज़ को अब ढक दीजिए। जब हमारा पानी आधा हो जाए तो इसका मतलब ये हमारा काढ़ा तैयार हो गया है। अब इसको हम पकने देते हैं। ये देखिए हमारा काढ़ा बनके तैयार हो गया है। अब ये पानी आधा रह गया है, अब इसको हम छान लेंगे। देखिए अब ये हमारा काढ़ा आधा रह गया है। ये देखिए इसमें पूरा कलर आ गया है। अब इसको हम छान लेंगे। बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप ज़रूर इसका उपयोग करें, बनाएं और बड़े बच्चों सबको दें। ये देखिए अगर बच्चों को देना हो तो आप 1 चम्मच और इसके ऊपर 4 चम्मच पानी डाल दीजिए। अगर 10 साल के बच्चे हो तो 2 चम्मच और इसके ऊपर पानी थोड़ा सा डाल दीजिए इसमें। और बड़ों के लिए 4 चम्मच। और इसको सुबह खाली पेट, और ज़्यादा छाती में बलगम जमा हो, खराश हो, खांसी हो तो आप क्या करिए,
सुबह शाम उपयोग करिए। ये देखिए, हम इसमें गर्म पानी ऐड कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे रॉक साल्ट, सेंधा नमक थोड़ा सा। अब जब दें तभी डालें। और इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हनी। हनी बहुत ही गर्म करता है, तो ये हमारे पेट के इम्यूनिटी बूस्टर है, तो इसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। और ये काढ़ा तैयार हो गया। आप इसको ले लीजिए सुबह खाली पेट और शाम को 4 चम्मच, और इसको किसी भी डिब्बे में बंद करके रख दीजिए, ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर। बिल्कुल इसको फ्रिज व्रिज में नहीं रखना। ये 3 दिन का काढ़ा है। आप सुबह शाम लेके इसको ख़त्म कर दीजिए और फिर बना लीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें। और आप चाहे तो 2 बूंद नींबू का रस भी डाल सकती हैं। नींबू के रस में विटामिन सी होता है, तो वो हमारे सारे गले, खांसी, जुकाम उसमें फ़ायदा करता है। तो आपको लाइक के ऊपर है, आप डालना चाहें डालें, नहीं तो इसको इसी तरीके से बना के पिए। तो थैंक यू। जय भोलेनाथ। आपको कैसी लगी रेमेडी प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू। जय भोलेनाथ।